तो मैगविल परचेस करना हो तो मैगविल का भी ऑप्शन है यहाँ पे। ये सारा मैगविल है। और इसके अलावा भी आप बोलोगे वैसी तरह आपको ये प्रोवाइड करेंगे। और ब्लेड भी है, वाइपर ब्लेड। ये वाला टायर है अपना, ये वाला टायर है 40। एसेसरीज़ के लिए यहाँ पे पूरा मतलब रखा हुआ है। सो जो भी एसेसरीज़ आपको परचेस करनी हो तो जो हमने टायर्स देखे थे वो टायर्स अभी यहाँ पे हमने लगवाना स्टार्ट करवाया है। ये पाछड़ जवा दो। यहाँ पे मतलब लग्जरियस जो कार होती है उनके भी टायर्स मिल जाते हैं ये शॉप में। और काफ़ी अच्छे दाम में मिलते हैं यहाँ पे टायर्स। और साथ में आपको वॉशिंग, इंटरनल और आउटर वॉशिंग भी मिलता है फ्री ऑफ कॉस्ट। ये क्या है मतलब मशीन? ये बैलेंसिंग मशीन। बैलेंसिंग मशीन। कितना होना चाहिए ऐसे बैलेंसिंग? वो सर अपन नहीं कर सकते, मशीन पर। अच्छा, जो आउट होगा वो मशीन दिखाएगा। अरे अब आज होटल वाले पास से लेना है जोमेटो में। ये ऐड करेगा मतलब ये दिखाता है कहाँ पे ये लगाना है, कितने ग्राम का। तो ये कैसे ग्राम पता चलता है इससे? लिखा हुआ है। तुम्हारा पढ़ा तो खरे यहाँ पे ऐसा करो 10 ग्राम है, ये 15 ग्राम है। ओके, ऐसे लिख के ही आता है। फिर ये 20 ग्राम है। ओके, सब पर लिखा हुआ है। मतलब उसी हिसाब से आपको ये टायर में लगाना होता है। अब व्हील अलाइनमेंट तो है ना? चलेगा। यहाँ पर आप आओगे तो आपको एक स्पेशल ऑफ़र भी मिलेगा। अगर आप गाड़ी वॉश करवा नहीं हो तो आपको यहाँ पे जाके आपको रिव्यू देना है। और गूगल पे जाके आपको ये रिव्यू दोगे मनिया टायर शॉप का, तो आपको फ्री वॉशिंग भी मिल जाएगी। एक साइड की मिलेगी, वन साइड की, मतलब या अंदर से या बाहर से। तो ये भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे। ये वॉशिंग चल रहा है, जो रिव्यू अभी दिया था हमने गूगल पे, उसमें ये फ्री ऑफ कॉस्ट ये एडिटिंग है। ये देखो कितना गंदा है, वो अभी क्लीन अप हो रहा है यहाँ पे सब कुछ। अभी ऐसी डस्ट ही है,
अभी देखते हैं कैसे क्लीन अप होता है ये। देखो अभी क्लीन होता है, मैं आपको बताता हूँ कि क्लीन होने के बाद कैसा लगता है। यहाँ पर हमको एक और भी सरप्राइज़ मिला कि आपको इंटरनल तो फ्री मिलेगा, लेकिन आउटसाइड भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था, लेकिन उन्होंने हमने को फ्री ऑफ कॉस्ट बाहर से भी वॉशिंग करवाया। तो आप ओवरऑल चारों तरफ से व्यू देख लो, पूरा गंदी गाड़ी थी, पूरा डस्ट से मतलब था कवर है। तो उसके बाद उन्होंने वॉश किया, वो आगे आप देखोगे इस वीडियो। गाड़ी ने भी पेम्परिंग हो रही है।